तो गाइस हमने इस ट्रक में मिट्टी लोड कर दी है, तो चलो इस ट्रक को लेके चलते हैं। ट्रैक्टर का क्रैश हो गया है और ट्रक को सीधा करना होगा हमें। पहले गाइस इस जीसीबी को सीधा करेंगे, फिर इस पलटे हुए ट्रक को सीधा करेंगे। चलो सीधा हो चुकी है, अब ट्रक को सीधा करना होगा। तो चलो गाइस हम ट्रक को सीधा करते हैं। तो चलो गाइस ट्रक को सीधा करते हैं।